सुबह ब्लॉग और काफ़ी दिनों बाद मैं ब्लॉग कर रहा हूँ ड्यू टू माई बाइक सर्विस में थंडरबर्ड सर्विस हुआ है। लगभग 3 दिन बाहर था मैकेनिक के पास, मतलब कंपनी का वर्कशॉप में। उसके बाद मेरा बाइक मेरे पास आया है। तो इस सर्विस में बहुत कुछ चेंज हुआ है मेरा इंजन कंपोनेंट्स में। बाहर का तो थोड़ा बहुत चेंज हुआ है, बट बेसिकली इस सर्विस का मेन इशू था इंजन में, जो था कि साउंड आप सुन लो पहले। तो आपने साउंड सुन लिया, कैसा भद्दा सा, मतलब कानों में हिट करता है, साउंड आ रहा है हाइड्रोलिक से। बट अभी मेरा जो बाइक का साउंड है वो आपको सुनाता हूँ। ये वाला काम करवाने के बाद ये मेरा बाइक का साउंड है। और अगर आप जानना चाहते हो कि मेरा बाइक का क्या क्या काम हुआ है, तो विदाउट एनी सेकेंड थॉट चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे छोटे छोटे इन्फॉर्मेटिव ब्लॉग्स जो मतलब कुछ ओनर्स को हेल्प कर सके वीडियोस बनाता हूँ। अच्छा लगे तो लाइक कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए चलते हैं उस पार्ट्स के पास जो मेरे चेंज हुआ है इस टाइम पे। तो वहाँ पे मेरा गन मेटल खड़ा हुआ है, गन मेटल थंडरबर्ड। सॉरी टू से बट गाइस, मेरा घर का काम चल रहा है तो थोड़ा बहुत कंस्ट्रक्शन का साउंड आएगा। तो इस टाइम का सर्विस का सब मतलब मैंने एकदम लेके बैठ गए यहाँ पे। जो मैंने चेंज करवाया है अभी सबका डिस्क्रिप्शन में आपको दूंगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल शुरू करता हूँ इंजन ऑयल से। मैंने इस टाइम इंजन ऑयल चेंज किया हुआ है, अराउंड 2800 मैंने चलाया है। पहले भी मैंने 500 यूज़ किया था, इस टाइम भी सेम, क्योंकि ऑयल बहुत ही अच्छा है, एकदम परफेक्ट ऑयल है इस बाइक के लिए। बट देयर इज अ डिफरेंस, ये भी 500 है, ये भी 500 है, बट दोनों में डिफरेंस है। क्योंकि ये जो है 540 है MRP। तो मैंने इस बॉटल को दिसंबर में खरीदा था अराउंड 480 रुपीज़ से। 540 प्रिंट होता है, बट 480 लिया कंपनी शॉप वालों ने। और ये अभी कल खरीदा हुआ ऑयल है, ये अभी प्रिंट है 570 और लिया उन्होंने 500। तो बेसिकली 1 महीने का डिफरेंस है मैन्युफैक्चरिंग में। ये 2018 या 2019। तो ऑयल सेम है, बट थोड़ा इंक्रीमेंट हुआ है प्राइस में। और अभी जो पार्ट्स मेरे चेंज हुए हैं, ये बिल है, बिल में मैं बात पे आऊँगा। बट फर्स्ट यहाँ पे स्पेयर्स में आता हूँ। तो फर्स्ट चेंज हुआ है मेरा जो मेन साउंड था, जिसके लिए साउंड आ रहा था, वो है ये लोग। ये हाइड्रोलिक का मैंने एकदम जी मार दिया। ये मैंने मतलब तोड़ के एकदम सब निकाल के इसका एकदम पोस्टमार्टम कर डाला मैंने। तो बेसिकली मेरा हाइड्रोलिक खराब हुआ था, एक खराब हुआ था, शायद ये वाला खराब हुआ था, हाँ ये वाला खराब हुआ था। और जब एक चेंज कर रहा था, मतलब अगर कोई चेंज कर रहा है, एक खराब हुआ है, तो इट्स नॉर्मली, मतलब ये नॉर्मल है कि आप दूसरे वाला भी चेंज करवा लो। क्योंकि एक ही मेरा रीज़न है, क्योंकि अगर शायद कुछ ही दिनों में अगर ये खराब हो गया, फिर से आप इंजन को खोलना पड़ेगा आपको, फिर सिलेंडर हेड पिस्टन सब कुछ हटाना पड़ेगा। तो इट्स बेटर अगर आप एक खराब हुआ है तो ये दोनों एक साथ चेंज करवा लो। ये क्या है, हाइड्रोलिक का जो टक टक साउंड आता है, इन दोनों की वजह से आता है। इसमें ऑयल फ्लो का प्रॉब्लम होता है, तो इसलिए साउंड आता है हाइड्रोलिक का। नेक्स्ट होता है ये वाल्व। ये छोटा है, ये बड़ा है, अगर आप देख सकते हो समझ पाओ। ये बड़ा वाला है, ये छोटा वाला है। ये शायद एग्जॉस्ट का है, ये इनलेट का है, मैं श्योर नहीं हूँ कौन सा किसका है। बट मेरा ये वाला जो वाल्व है मेरा कट चुका था, इससे मेरा जो ऑयल आ रहा था कंबशन में और गाड़ी ब्लैक स्मोक उठा रहा था। तो मैंने ये चेंज करवा लिया। एकदम देख सकते हो एकदम पूरा कार्बन जम गया है, कार्बन जम गया है। तो अगर आप ऐसे, ये कार्बन निकल रहा है, तो ये वाल्व कट गया था, ये ठीक था, बट ये वाला कट गया, तो मैंने दोनों चेंज करवा लिया। और उसके साथ ही साथ मैंने वाल्व गाइड चेंज कर दिया, जिसकी वजह से थोड़ा बहुत साउंड का फ़र्क आया है गाड़ी में। पहले से बहुत स्मूथ चलता है, साउंड कम है, मतलब उतना ऑडिबल नहीं है टिक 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 साउंड। और कुछ लोग अगर जानना चाहते हैं कि वाल्व से भी साउंड आता है कि नहीं, बट
सॉरी टू से ब्रो, वाल्व से साउंड आता है, वाल्व से ही ये वो टिक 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 साउंड आता है जो वाल्व गाइड्स होते हैं। मतलब अगर आप मैं ट्राई करता हूँ एक्सप्लेन करने के लिए, थोड़ा एडजस्ट कर लेना। दोनों वाल्व्स ऐसे प्लेस्ड होते हैं, एक ऐसे इस साइड में ऐसे टिल्ट होता है और ऐसे टिल्ट होता है, तो दोनों काम करता है ऐसे ऐसे। तो जिस ग्रुप में ये वाल्व बैठा हुआ होता है उसी ग्रुप में अगर एक्सप्लेन करेंगे तो जैसे होता है ना, पेन का रिफिल होता है ना, पेन के अंदर रिफिल जैसे होता है, तो आप पकड़ लो ये रिफिल होता है और पेन जो गाइड है वो पेन है, बॉडी है। तो जो बॉडी के साथ जो वाल्व है थोड़ा ऐसे मतलब उस पर चाल आ जाता है, ऐसे मतलब फ्री आ जाता है। तो उसी को मतलब उसी टाइम पे आपका वाल्व गाइड और वाल्व चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो प्ले आता है उसी के गैप से ऊपर से जो ऑयल है वो कंबस्टर में चला जाता है और फिर आपका बाइक ब्लैक स्मोक उठाना शुरू कर देता है, जो मेरे साथ हुआ है इस बार। तो मैंने चेंज करवा लिया। उतना ज़्यादा प्राइस नहीं है इन दोनों का, बहुत ही रिजनेबल है। सब मैं एक्सप्लेन करूँगा वीडियो में एंड में। और ये वाला चेंज करने का मेरा रीज़न यही था कि जब मेरा हाइड्रोलिक्स चेंज हो चुका है, मेरा वाल्व चेंज हो चुका है, तो मतलब इतना खर्चा करने के बाद ये 700 रुपये का खर्चा तो इजीली किया जा सकता है। ऑयल पंप, हाँ मैंने ये बोल दूँ, ये ऑयल पंप एनफील्ड का नहीं है, ये ऑयल पंप होता है प्रीकॉल का, जो अगर आप गौर करोगे तो 2013 या 2009 से लेकर 2013-14 तक जब जो क्लासिक आता है उसके मीटर पर ये लिखा हुआ होता है प्रीकॉल। तो बेसिकली ये कोई भी पार्ट्स एनफील्ड का नहीं होता है। सारे के सारे कंपनी जो भी हो, एनफील्ड, यामाहा, बजाज, हीरो, होंडा, जो भी हो, सारे के सारे ऐसे खुद पार्ट्स नहीं बनाते, सब किसी दूसरे तीसरे वेंडर से मंगवाते हैं। तो इसमें जैसे लिखा हुआ है प्रीकॉल, यहाँ पे ये इस पे कोई और कंपनी का हो सकता है। मीटर पे जैसे आप देखोगे मिंडा हुआ है, और हाँ थंडरबर्ड के हेडलाइट में लिखा हुआ होता है मिंडा, नहीं रिंडर, RINDER। थंडरबर्ड के मीटर हेडलाइट पे लिखा होता है रिंडर, क्लासिक पे हेडलाइट पे लिखा हुआ होता है मिंडा। तो ये सब कंपनी खुद नहीं बनाता है, बाहर के कंपनियों से, वेंडर से इंपोर्ट करता है, खरीदता है। जैसे कि जो लिक्विड गन ऑयल है, जो वो ओरिजिनली HP का ऑयल है, बट कंपनी उसको अपना नाम देके बेचता है। और उससे बेटर तो ये है मोटुल वाला, कंपनी का लोग खुद कहता है भाई आप यूज़ कर रहे हो ये वाला बेटर ऑयल है लिक्विड गन से। और ये जो गए, इसका जो मेन इशू है, ये ठीक ठाक से ऑयल ऊपर मतलब हेड तक जहाँ पे वाल्व होता है वहाँ पे पंप नहीं कर पा रहा था, तो मैंने ये चेंज करवा लिया। और एक बात ये है कि अभी का जो ऑयल, मतलब ये पुराना जो ऑयल पंप है मेरा 2016 का, ये थोड़ा भारी होता है, ये थोड़ा वेट ज़्यादा है इसका। बट अब का जो BS4 का ऑयल पंप आ रहा है नए नए गाड़ियों में, वो हल्का होता है, बट उसका जो स्पीड होता है ऑयल सर्कुलेट करने का वो ज़्यादा है। इससे उस नए वाले पंप का स्पीड ज़्यादा है। BS4 के पंप का स्पीड ये पुराना BS3 के पंप से ज़्यादा है। तो अगर आप कोई भी वीडियो देख रहा है, किसी के सामने ही चेंज होगा वाल्व या हाइड्रोलिक, तो आप ऑयल पंप चेंज कर सकते हो इजीली। कोई 700 रुपये का इसका प्राइस है। उसके साथ ये पिनियन होता है 40 रुपये का, 45 रुपये का एक पिनियन आता है, प्लास्टिक का है, ये चेंज करवा लो। नेक्स्ट मेरा जो पिछले टायर का बुश होता है, जो टायर होता है ना, अगर आप टायर को ऐसे पकड़ोगे, ऐसे हिलाओगे तो टायर हिलता है, ये वही बुश होता है, सस्पेंशन बुश, वो ऐसे फिट होता है स्विंग आर्म के साथ। तो मैंने ये चेंज करवा लिया, अभी ठीक ठाक है। और ये है एक्सेलेटर स्विच कहते हैं इसको, TPS या जो भी हो, ये मैंने चेंज करवाया है। और ये वाला जो है कार्बोरेटर से हेड तक जो कनेक्शन होता है, जो एयर फ्यूल मिक्सचर को लेता है, ये वही होस है। ये एक जो क्रैक्स आ गए हैं इसमें, इसलिए मैंने चेंज करवा लिया इसको। बेटर लेट देन नेवर, मतलब होता है ना, प्रिकॉशन इज बेटर देन क्योर। बाई चांस कोई मिसहैपन हुआ तो उससे पहले ही मैंने ये चेंज करवा लिया। ये गया ये वाला। और नेक्स्ट है ब्रेक फ्लूइड। कंपनी का ब्रेक फ्लूइड आता है इनफील्ड खुद का, वो भी HP का बना हुआ होता है। बट आप जानते हो मैं इनफील्ड के जो लूब जो लिक्विड है वो HP का है, तो मैं HP का प्रेफर नहीं करता हूँ। मैं कैस्ट्रॉल का मंगवाया बाहर से। बट एक राज की बात बोलूँ तो कंपनी लोग डालते नहीं है बाहर का प्रोडक्ट, बट मैंने ये जो कैस्ट्रॉल ब्रेक फ्लूइड है कंपनी के घर से ही डलवाया है। कैसे डलवाया वो एक्सप्लेन नहीं कर सकता, वो पर्सनल सेटिंग होता है, आप समझ सकते हो। तो मैंने ये डलवा लिया। ये लगभग 250 ml का आता है, फ्रंट और रियर में दोनों का ही काम होगा इससे। और ये मेरा 110 रुपये लिया, बाहर से खरीदा मैंने। .3 आता है, रेड कलर का होता है। ये .4 है, ये वाइट कलर का ब्रेक फ्लूइड होता है। तो ये गया मेरा जो मैकेनिकल चेंजेस होना था मेरे हो गया। और नेक्स्ट ये जो बिल है, अभी बिल पे आता हूँ।
तो यहाँ पे मेरा बिल पूरा है यहाँ पे, जैसे कि देख सकते हो आप। वाल्व किट UC 350 390 रुपीज़। पंप ड्राइव पिनियन जो कि ये वाला है, पंप ड्राइव पिनियन 45 रुपीज़। ऑयल पंप ऐसी ये वाला ऑयल पंप जो 750 रुपये होता है। कॉपर एग्जॉस्ट गैस्केट, तो हाँ कॉपर एग्जॉस्ट गैस्केट बेसिकली हेड से साइलेंसर तक एक कनेक्शन का एक ओरिंग जैसा होता है, गैस्केट जैसा वो बैठता है। और नेक्स्ट है सील वाल्व सिस्टम, वाल्व के इस एरिया में लगता है जो ऑयल को आने से रोकता है, वो मैंने चेंज करवा लिया। मतलब वाल्व के रिगार्डिंग मतलब नेबरिंग जो भी पार्ट्स है मैंने सब चेंज करवा लिया है। और थ्रॉटल के बिल चेंज हुआ है मेरा 193 रुपीज़ का। गैस्केट चेंज हुआ है, किसी गैस्केट होगा कोई 97 रुपीज़। फिर आता है थ्रॉटल स्विच, जो ये वाला है थ्रॉटल स्विच, ये लिया है मेरा 97 रुपीज़। नेक्स्ट ब्लैक केबल स्ट्रैप छोटे छोटे मोटे होते हैं। स्विंग आर्म एंड, ये वाला स्विंग आर्म एंड कैप बूस्ट स्पेसर किट, हाँ कैप बूस्ट स्पेसर किट पता नहीं कौन सा, बट ये जो होता है रॉड ये मैंने चेंज करवा लिया। यहाँ पे इसके अंदर पूरा रस्ट हो गया है, अगर आप देख सकते हो तो फोकस शायद नहीं ले पाए, ये पूरा अंदर से रस्ट हो गया है, मैंने चेंज करवा लिया। और नेक्स्ट ब्रेक पैड मैंने चेंज करवाया फ्रंट का, 230 है इसका प्राइस, पहले 285 था, अभी पहले से कम हुआ है। और छोटे मोटे सब मिला के देके 2400 रुपये का सिर्फ पार्ट्स हुआ है, स्पेयर पार्ट्स एक्सक्लूडिंग लेबर। तो ये सिर्फ इन पार्ट्स का, ये छोटे मोटे पार्ट्स का सब मिला के हुआ, एक्सक्लूडिंग ऑयल, इनका सब मिला के 2400 रुपये हुआ है। और ऑयल का 1000 रुपये, दोनों बोतल मेरे पास पहले से, और एक बोतल था रिफिल पैक 700 ml, उससे मैंने यूज़ किया, तो मैंने दोनों खरीदा 1000 रुपये। ये 1000 यहाँ पे 2400, मतलब लगभग 3500 का यहाँ पे हो गया। और फिर जो लेद वर्क होता है वो होता है 1600 रुपये का, 1600 रुपये लेद वर्क लिया इंक्लूडिंग लेबर चार्ज, तो आपका लगभग 5000 का तो खर्चा यही पे हो गया। तो बेसिकली ये जो ऑयल वाल्व का जो इशू है, मतलब सॉरी ये वाल्व का जो इशू है, जो गाइड होता है वो ऐसे टिक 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 साउंड होता है, तो वो आप गौर करें, अगर खराबी हो चेंज करवा लो। मतलब ये सिर्फ एक ट्राई है आपके खुद के बाइक को अच्छा रखने का। तो आप जैसे देख सकते हो यहाँ पे पूरा कार्बन जम गया है इसी वाल्व पे, ये इंटेक का होगा। तो ये रहा मेरा गाड़ी का काम, मैंने गाड़ी का साउंड आपको सुना दिया है। ये हमारे छोटे से मेहमान यहाँ पे आ गए हैं, ये दिखाए चलो। ये सारे मेरे घर के हैं, सब बहुत प्यारे हैं। आप लोगों ने देख लिया मेरा जो कहना था सर्विसिंग में जो काम हुआ है। तो कंक्लूजन में ये मैं बताऊंगा कि हाँ, मैंने सर्विसिंग का वीडियो सेम कॉज मैंने कंपनी से काम करवाया, इसलिए सर्विसिंग का वीडियो नहीं कर पाया। बट मेरा जो मेन काम था ब्रेक ऑयल और इंजन ऑयल डलवाना, मैंने करवा लिया। वो खुद का सेटिंग होता है, आप समझ सकते हो। ये मैकेनिक के साथ थोड़ा सेटिंग करना पड़ता है आपका खुद का, कि आप बाहर का भी कोई प्रोडक्ट लाओ तो मतलब बड़ा वाला नहीं, छोटा मोटा, जैसे इंजन ऑयल, ब्रेक ऑयल, जो भी हो, ऐसे बाहर का प्रोडक्ट लाओ तो वो आपके गाड़ी में इंस्टॉल कर दे। चुपके से भैया सेटिंग होता है अपना, मैंने करवा लिया। तो बेसिकली मेरा वीडियो बनाने से पहले आता है मेरा बाइक। तो सॉरी जो लोग सोच रहे हो कि मैंने वीडियो नहीं बनाया गाड़ी का सर्विसिंग के टाइम पे, तो मेरा बाइक वहाँ पे 4 दिन था वर्कशॉप पे, तो उतना मतलब मुझे अपना काम होता है करने के लिए, तो उतना टाइम मैं नहीं दे पाया। बट एट द एंड सब काम होने के बाद मैंने पहले आपको साउंड सुना दिया, फिर उसके बाद साउंड सुना दिया, क्या क्या चेंज हुआ है उसका आपको डिस्क्रिप्शन दे दिया, उसका प्राइस लिस्ट सब कुछ दे दिया। तो अभी आई होप आपको कुछ हेल्प हुआ हो, नॉलेज हुआ, मतलब कुछ नॉलेज में आया हो कि ये साउंड ऐसे इस तरीके से आता है, ये इसका फंक्शनिंग ऐसा होता है। तो अगर कोई हेल्प हुआ आपको तो यू कैन थैंक मी लेटर। मैं थैंक यू नहीं दूंगा सबसे। बेस्ट मेरा एक कोशिश था आप तक एक इन्फॉर्मेशन कन्वे करने का, मैंने कर दिया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर एंड डू सब्सक्राइब टू माय चैनल शुभोज व्लॉग्स फॉर मोर फर्दर अपडेट्स ऑन लाइक दिस छोटे मोटे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस। तो चलता हूँ, नेक्स्ट बहुत जल्दी मिलेंगे लगभग। हाँ, बुलेट 500 सिंगल चैनल ABS आया है शायद, विथ RLP रियर लिफ्ट अप प्रोटेक्शन या रियर लिफ्ट अप जो भी हो,
स्टैंडर्ड 350 जो लोग पूछ रहे थे डबल डिस्क ABS कब आएगा, तो भाई जो लोग पूछ रहे थे स्टैंडर्ड 350 डबल डिस्क अराउंड मार्च बिगिनिंग बाइक आ जाएगा डीलर स्टॉक यार्ड पे। तो मैंने yesterday ही मैंने बुलेट 500 के फोटो डाला कि भाई आ गया है, तो बहुत लोगों ने कमेंट किया भाई कमेंट कि वीडियो डालो ये करो। तो बेसिकली जब शोरूम पे बाइक रेडी होके आएगा, अभी बाइक का कुछ नहीं हुआ है, मतलब मिरर्स प्लेस में नहीं है, बहुत एडजस्टमेंट करने पड़ेंगे, रेडी करना पड़ेगा, PTI होगा, फिर शोरूम पे आएगा। तो उस टाइम पे मैंने वीडियो करूंगा, तो तब तक ये थोड़ा बहुत वेट कीजिए और देखते रहिए मेरे अदर्स वीडियो को, क्योंकि जैसे क्लासिक ब्लैक 350 आया है ABS का फर्स्ट वीडियो, आई होप फर्स्ट वीडियो क्लासिक 350 ब्लैक का ABS वर्जन मैंने यूट्यूब पे डाला। उसके बाद ऐश कलर का डाला, जो लोग पूछ रहे थे व्हाइट ऐश कलर का वीडियो। उसके बाद चेस्टनट डाल दिया, सिल्वर डाल दिया ABS फर्स्ट इन यूट्यूब, आई होप सो। तो ये रहा आज का वीडियो, इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, चलता हूँ। टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, ऑलवेज थोड़ा बहुत फंबल होता है, ऑलवेज वियर हेलमेट, सेफ ड्राइव सेव लाइफ, और बाय बाय।